हेलो गाइस, श्री राम इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। गाइस हमारे पास सोनी की एक 32 इंच की एलईडी आई है रिपेयर होने के लिए। KLV32W512D मॉडल है। इसमें साउंड का इशू आ रहा था, ना वूफर ही चल रहा था ना स्पीकर। तो इसमें हमारे को जो फॉल्ट मिला है, यहाँ पे ये रेजिस्टेंस ख़राब थी पेयर 100 ओम की। ये हमने ये पेयर चेंज करी है। ये वाली रेजिस्टेंस ख़राब थी, अभी सेट ऑन है हमारा। और यहीं SDL और SCL होता है इसका 3.3, तो ये भी ख़राब निकलता है। ऐसे से भी चेक कर ले, 3 टाइम ब्लिंक में आ जाता है कई बार। और कुछ वोल्टेज हम इसकी मेजर कर देते हैं, आपके लिए भी आसानी रहेंगी। पाँच वोल्ट का रेगुलेटर अपना इधर है, यहाँ पे अपना 5 वोल्ट बनेगा। ये देखिए, इस कॉइल पे 5 वोल्ट बनेगा, ठीक है। और फिर यही 5 वोल्ट यहाँ पे भी है, यहाँ से फिर 5 वोल्ट इन हुआ है। और फिर यहाँ पे बन रहा है अपना 1.2 वोल्ट। और फिर यहाँ बन रहा है 1.4 वोल्ट। ये रहा 1.4 वोल्ट। इस कॉइल पे 1.4, 1.2 और यहाँ पे 12 वोल्ट इस तरफ बनेगी, 12 वोल्ट। और यहाँ पे अपना 3.3 गिरा और 1.1 1 वोल्ट, 3.3 1.1 वोल्ट। पाँच वोल्ट है, इसको रेगुलेटर को जा रहा है 1.1। और आपकी बनने की ये भी दिखा देते हैं। इधर की सारी पिनों पे 19 वोल्ट बनेगा, सारी पिनों पे। चारों पिन है, चारों पिन पे 19। इधर की 3 पिनों पे 19 वोल्ट है। ये वाला, ये इधर की 1 2 3, ये 3 पिन है 19 वोल्ट की। और ये है 6.45 ये वोल्ट है। यहाँ पे 5 वोल्ट है, ये पे का 5 वोल्ट है। और ये 3.3 वोल्ट है, 3.3 वोल्ट। ये सारी वोल्टेज है इस 5 वोल्ट। पाँच वोल्ट का रेगुलेटर है रहा। बूफर की आईसी की ये रही, और स्पीकर की आईसी हमारी ये रही। इसका पेयर यहाँ से जाता है, ये देखो साउंड का, ये आपको दिखा देते हैं हम। ये जो चारों दिख रहा है 1 2 3 4, ये चारों साउंड की वो फ्रिक्वेंसी है। 1.5 वोल्ट आएगा यहाँ पे, 1.8 वोल्ट ये रहा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू गाइस।